जब आप ट्रेन की खिड़की वाले सीट पे बैठ के बाहर के नज़ारे देख रहे होते हैं तभी आपको हर थोड़ी दूर पे एल्यूमिनियम का बना हुआ ये वाला डिब्बा जरूर दिखाई देता है। तो आखिरकार इस डिब्बे के अंदर क्या रखा हुआ है, चलिए जानते हैं। असल में इस एल्यूमिनियम के बॉक्स को एक्सल काउंटर बॉक्स कहा जाता है, जो कि पटरियों से डायरेक्ट जुड़ा होता है। और जब भी ट्रेन इसके ऊपर से गुजरती है तो ये ट्रेन के पहियों के एक्सल को गिनता है। इसे हर 5 किलोमीटर की दूरी पर लगाया जाता है ताकि ट्रेन के पहियों को लगातार गिना जा सके। इससे पता चलता है कि ट्रेन जितने पहियों के साथ निकली थी उतने ही पहियों के साथ आगे बढ़ रही है या नहीं, कहीं ट्रेन का कोई बोगी उससे अलग होकर पीछे तो नहीं छूट गया।